अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सबका? ठीक है। मेरे बाइक कुछ अजीब सी आवाज़ें निकाल रहा था कि जैसे कि उसमें कुछ उसके सिलेंडर में या उसके पिस्टन में कुछ लीकेज हो। तो मैंने कहा चलो फाइनली चेक करते हैं कि मसला क्या है। एक दो मैकेनिक के पास गया था, उन्होंने कहा जी कि अगर आप सिंपल इसकी ये जैन डलवाते हैं हेड का, ठीक है, तो मैं आपको आगे बताऊँगा। तो उसका ये मसला है कि जी आपको रिंग्स भी बदलानी पड़ेंगी। और वो खड़ा हुआ है अपना चीता यामा 283 मॉडल, ये एमी यामा खड़ा हुआ है। अच्छा जी, वापस अपने बाइक की तरफ आते हैं। ये 2003 का होंडा CD70 है और इसमें मसला भी है कि वो मुझे कह रहा है कि जी इसका ये वाला जैन या पिछला जैन लीक है, तो अगर वो डलवाना है तो साथ आपको उसकी रिंग्स भी नहीं डलवानी पड़ेंगी, क्योंकि रिंग्स चल के कमज़ोर हो चुकी होती हैं। तो मैं नहीं चाहता था कि मेरा बाइक बिल्कुल ठीक चल रहा है, एवरेज भी बहुत अच्छी है, सब चीज़ें बहुत अच्छी है, तो मैं ओवर साइज़ की रिंग नहीं डलवाना चाहता। पर मैंने देखा कि ये मसला है नीचे ये वाला, ठीक है। और ये देखिए आपने ऑयल भी नज़र आ रहा होगा आपको। अच्छा, अब इसमें ये मसला है, मेरा ख्याल तो ये मसला है, मैकेनिक कहता है कि जी उसके जैन के मसले हैं, इस पीछे वाले और हेड के जैन के। तो उसके बाद मैंने ये चीज़ें लेके आया था जो यहाँ पर लगती हैं। 2 स्टड थे और एक वाशल थी। वाशल एक ख़ास किस्म के मेटल की बनी होती है, ये मुझे नहीं पता कौन से मेटल की है, पर ये है कि ये प्रेस हो जाती है। अगर आपका मिसाल ख़राब भी हो जाए सेंसर, तो उसमें रख के आप ऊपर से स्टड को टाइट करेंगे, वो प्रेस हो जाएगी, ठीक है। अभी ये एक नेट खुलता है, 2 उस सामने से नेट खुलते हैं, ये पूरा इसका ब्रैकेट के साथ सिलेंसर बाहर आ जाता है। अभी बेसिकली हमने ये करना है कि ये निकालना है बाहर, तो उसके लिए भी शुरू करते हैं। बाहर निकालने के लिए ये मैं उल्टे हाथ से रेंच रखा हुआ है, रेंच यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि स्टैंड वाला मिल नहीं रहा था उस टाइम। तो मैंने कहा चलो वीडियो बनानी है तो फिर ऐसे जैसे भी है, और कौन सा हमको इतने प्रोफेशनल हैं, नॉर्मल से हम वीडियो बनाते हैं ना। यूट्यूबर नॉर्मल से छोटे से यूट्यूबर हैं, पता नहीं कितने फॉलोअर्स हैं, वो भी सारे मेरे जानने वाले ही हैं। और एक बात अच्छी लगी आज, ये मैं इसका मेन सेंटर एक्सल का नेट है वो खोला, आज बहुत अच्छी बात लगी। कल परसों भी एक मेरा दोस्त है फतेह, उसने भी बोला था यूट्यूब के बारे में, और आज एक और मेरे नेबर है फ्रंट पर रहता है रोड के, तो उसने भी आज मुझे अप्रिशिएट किया। तो मैंने कहा चलो जैसी भी बनाते हैं। अच्छा, अब ये मैं सोच रहा हूँ कि यार ये स्टड ही लगाना है, वॉशर रखनी, क्या पता स्टड लगाने से आवाज़ ठीक हो जाए। तो मैं जो स्टड मैंने रखा हुआ था, ठीक है, तो ये मैं स्टड लेने आ गया, स्टड मैंने लिया। तो मेरा ये दिल था कि चलो हम इसको ना पहले लगा के देख लेते हैं कि अगर स्टड के साथ ये इसकी 8 नंबर की या 10 नंबर का जो चाबी थी वो उठाई है। तो पहले मेरा ये दिल था कि स्टड लगा के ना हम उसको चेक करते हैं कि शायद स्टड से ही काम चल जाए। तो अभी बड़े मज़े से आपका भाई ये स्टड लगा रहा है, ठीक है, और सोच रही रह कि चलो ठीक है, अच्छी बात है कि स्टड लग जाएगा। पर जब थोड़ा सा आगे गए हैं तो जो काम हुआ वो भी आप भी देख लें ये क्या हुआ है। ये उस टाइम पे जब मैं वीडियो बना रहा था मुझे भी यही था कि बस हो गया मामला हल मेरा, पर अभी जब मैं वीडियो ऐड कर रहा हूँ तो वो मामला तो माजी में हो चुका है। तो ये देखें अभी भाई आपको बड़े मज़े से इसको टाइट कर रहा है कि चलो जी काम मुका, बारो बारी काम फारिग किया हमने। तो ये देखें अभी, ठीक है, मुझे फ़ील हो गया था ये लूज़ क्यों है, ये टाइट क्यों नहीं हो रहा, और बड़े इजी होके क्यों जा रहा है। इतना पुराना मॉडल हो फिर भी इसमें जब ये देखें जी, अभी गई भैंस पानी में, ये देखना अभी, ये देखो, ये तो चलो मैंने सेंसर खोला लूज़ किया हुआ है, अभी नज़र आएगा आपको कि असल रोला क्या है। असल रोला ये है कि अभी जब मैं इसको हिलाऊंगा तो देखो क्या होता है। अभी और ये देखें जी, पंजाबी की मसाल है ना, ए भैया नौकरी, हेलो कर लो काम भाईजान। वो अंदर से स्टड की जहाँ पर चूड़ी है वो चूड़ी ही ख़राब हो चुकी है। अब ये लंबा काम है, ये खराजे के पास लेके जाना पड़ेगा, फिर वो मूज़ मार के इसकी चूड़ी बनाएगा,
और फिर मुझे ओवर साइज़ का स्टड लगाना पड़ेगा। या एक और तरीका ये है कि मैं इसी चूड़ी में उसको कहूँ कि ड्रिल मार के इसमें एक बुश रख दे। इस नंबर जो नेट है, जिस नंबर 8 है या 10 नंबर है। अभी मैं दूसरे वाला नेट टाइट कर रहा हूँ। मैंने कहा चलो ये नेट टाइट करके देखते हैं कि कुछ मतलब बेहतरी हो जाए उसकी साउंड में। पर हम लोग कभी कभार ख्वाब भी देख रहे होते हैं। तो वैसे मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद ये था कि आपको बताऊं कि अगर कोई साउंड आपकी बाइक में अजीब सी आती है, मोस्टली जैसे कि लीकेज की साउंड है, सबसे पहले अपना सिलेंसर चेक करें। मोस्टली सिलेंसर में प्रॉब्लम होती है, पुराने होके लूज़ हो जाते हैं या उनका ऊपर से जो सिलेंडर के अंदर मुँह लगता है उसका पार्ट, वो उसका मुंह ख़राब होता है। तो ये जो मैंने वॉशर दिखाई है वो गोल्डन कलर की, ये 20 रुपये की मिल जाती है। तो आप यही इसको रख के टाइट कर दिया करें, ठीक है। बहुत सारे मैकेनिक यहाँ से फ़ायदा उठाते हैं कि वो कहते हैं ये मसला है। चले जी अब स्टार्ट हो गई है, तो आप देख लें। ये कोई नहीं, साउंड तो वही की वही है। और ये सारी इसकी लीकेज की साउंड है, ना रिंग की है ना पिस्टन की, किसी चीज़ की साउंड नहीं है। बस ये मेरी वीडियो बनाने का मकसद था।